Bande Guru Pada Dandam Bhakta Vinda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charanodayam Gopijana Samayuktam Vrindavanam Manoha Vansha Kalpataru Vashyake Basindu Bevacha Patitanam Pavane Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mokam Karoti Vajalam Pangunglam Haitagiram Yat Kipatam Hangabandi Paramananda Madhava Vrindavai Tulside Vaipiyavai Kesavasacha Krishna Bhakti Vade Devi Satta Vattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naran Chaiva Naraptam Devim Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesh Gauriya Patrasya Prakasanesha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagodvarunya Dheyam Sada Paribhavanam Avishtadoham Tithas Padam Siva Virinjinutam Saranyam Bhitatiham Panutapal Bhavadipotam Bande Mahapurusate Charanarvindam Yat Pada Pallavan Kachandamani Chatai Bispurjit Agumapigavodu Shwadarshi Purunanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kadam Karush Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Ajan Lambita Bhujau Kanaka Vadatu Sankirtanai Kavitaro Kamala Yataksha Visham Baro Dijavaro Jugodharma Palo Bande Yagat Priyakaro Karuna Bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibba Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanurupen Sada Naranam Ganga Taranga Ravaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tavam Bhagam Narayana Priyamananga Madapaharam Varanasi Gurupati Bhajavi Shanatham Vagi Sajisho Vadane Lakshmi Yasya Cha Vakshasi Yasya Stihide Sambhi Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram
Ram Ram Hare Hare Bhaktir Vainam Nayati Bhaktir Vainam Darshayati Bhakti Vasaha Purusha Bhaktir Eva Vyasi Bhaktir Vainam Nayati Bhaktir Vainam Darshayati Bhakti Vasaha Purusha Bhaktir Eva Vyasi Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guruji ne bataye Bhakti Atma ka swabhavik vritti hai. Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guruji ne bataye Bhakti Atma ka swabhavik vritti hai. Lekin baddha avastha mein दिखाई नहीं पड़ता सेवा का जो भाव ये दिखाई नहीं पड़ता बद्ध अवस्था में भक्ति कैसे प्राप्त कर सकता है प्रभुपाद इसका उत्तर दे रहा है प्रभुपाद इसका उत्तर दे रहा है कि कैसे भक्ति प्राप्त कर सकोगे एक्चुअली भक्तों का संग में भक्ति लाभ होता है साधु संग सर्वशास्त्र को आए लवमात्र साधु संग सर्वसिद्धि होए ये सर्वसिद्धि का टीका में शिला सच्चिदानंद भक्त में ठाकुर जी और प्रभुपादी दोनों ने लिखा है ये सर्वसिद्धि होए मतलब कृष्ण प्रेम जो असंभव है सुदुर्लभ है वो भी लाभ कर सकते संभव है सो भक्त संग में भक्ति लाभ होता है भक्तिस्तु भगवत भक्त संगेन परियायते भक्तिस्तु भगवत भक्त संगेन परियायते ये भगवान का उक्ति है इसका बारे में जीव तत्व जब चर्चा किया बहुत डिटेल्स चर्चा किया भक्ति आसमान में मिलता नहीं भक्ति बाजार में मिलता नहीं किसी भी हालत से भक्ति मिलना संभव नहीं एकमात्र साधु संघ के द्वारा ही भक्ति लाभ होता है उसका पहले जो बैकग्राउंड है वो तो होते चलेगा पूर्व संस्कार के अनुसार ये तो अलग बात है लेकिन भक्ति प्राप्ति हो सकता है एकमात्र भक्त का संग में दूसरा कोई उपाय चारा नहीं है दूसरा कोई उपाय नहीं है कृष्ण प्राप्ति अर्थात भगवत प्राप्ति जो है ये जीवों के लिए सर्वपेक्षा मंगलदायक है एब्सोल्यूट मंगल मंगल का कई सारे डेफिनेशन है कोई गरीब आदमी को 50,000 रुपया दे दिया इसका लिए मंगल है मंगल का कई सारे डेफिनेशन है मंगल क्रियाकर्म समाज का आदमी करते रहते हैं कर्मकांडी लोग और जो लोग भक्ति का बारे में कुछ जानकारी है नहीं ये सब मंगल क्रियाकर्मों का नाम पे उठपटांग करता है इसमें बंधन ही बंधन इसीलिए श्रीला नरोत्तम ठाकुर जी ने बताया ना जे पुण्य कर्म करते करते ये लोग ऐसा अवस्था में गया ये पुण्य कर्म जो है नरोत्तम ठाकुर जी ने निषेध कर दिया पुण्य कर्म ये सब बात मत बोलो हम पाप व पुण्य इसे दोनों का एक में भी हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है ना आदत्त कस्यचित पापम न चैव सुकृतिम विभुम अज्ञानेन आवृतम ज्ञानम तेन वह्यन्ति यन्त्वः अज्ञानेन आवृतम ज्ञानम अज्ञान के द्वारा आवृत होने का कारण जो चीज आत्मा का साथ कोई ताल्लुकात है नहीं हर हालत में उसको छोड़ना ही है शरीर का साथ
शरीर शांत हो जाए इसका साथ सारे शांत होगा। ना आदत्त कस्य चित् पाप, भगवान कोई पाप पुण्य के बारे में कोई इंटरेस्ट है नहीं। ये अपने आप कंप्यूटर का माफिक अपना किए हुए कर्म का फल फेड अप हो जाता है। जैसे कंप्यूटर में काम करो और सेव करो, काम करो सेव करो, सेव होते रहता है। ये भगवान का कोई लेना देना नहीं है इसका साथ। इसीलिए भगवान गीता में कह दिए ना आदत्त कस्य चित् पापम न चैव सुकृतिम विभु। भगवान ने किसी को पाप कर्म करने के पुण्य कर्म करने किसी सलाह नहीं दिया। हाँ वेद में तो जैसे अपना अपना संस्कार के अनुसार करते रहते हैं, वो भी इसलिए कि उसका अंदर में कामना वासना है। कामना वासना छूट गया तो वेदों का कोई नियम जो बाकी जो है कर्मकांडी ये सो अच्छा नहीं लगेगा बिल्कुल। तो नरोत्तम ठाकुर जी ने इसलिए बताए पुण्य से सुखेर धाम, बांग्ला समझते हो ना, पुण्य से सुखेर धाम नालोयो तार नाम। ये पुण्य जो है सुख का खजाना है, ये मत ये करो मत, इसमें बंधन आएगी। पुण्य से सुखेर धाम नालोयो तार नाम। पोपा जी कहते हैं कि कृष्ण प्राप्ति अर्थात कृष्ण सेवा प्राप्ति जीवों के लिए एब्सोल्यूट मंगल का रास्ता है, ये सबसे बड़ा। अहो भाग्य से ऐसा लाभ होता है, ऐसा कोई ना कोई साधारण आदमी को नहीं मिलता ऐसा। ये ब्रह्मांडो भ्रमण करते करते किसी का अगर कामना वासना का समाप्त हो गया तो वो जीव को भगवान माना जाता है। आई बात समझ। इन कोर्स ऑफ ट्रैवलिंग इन्फिनिटी वर्ल्ड ब्रह्मांड मेटेरियल वर्ल्ड 14 वर्ल्ड 14 भवन भ्रमतहु 14 भवन तन मन जीवन गुरुपदे अर्पण। बोलना बहुत इजी है, बोलना बहुत इजी है, एक चीज गुरुजी के लिए करते जाओ तो बस प्राण हो जाएगा। अरे हम तो गुरुजी का है, गुरुजी मेरा है, बोलना बहुत चीज़ है, फिलोसॉफी बहुत अच्छा है, प्रैक्टिकली करने जाओ तो मुश्किल है। भगवान और गुरु वैष्णव के लिए कोई सच्चा बात बोलना भी नहीं चाहता, जिसमें गुरु वैष्णव का सच्चा सेवा हो जाता है ये नहीं बोलता। बोले हम तो हमको तो हमारा खिलाफ हो जाएगा पूरा दुनिया खिलाफ हो जाएगा। तो वो दुर्योधन का विचार है, अर्जुन का विचार है सारे दुनिया जाए मरने जाए चूल्हे में जाए, मेरा दरकार है कृष्ण से। और दुर्योधन का पढ़ा है 18 वो अक्षयिनी जो सैन्य वाहिनी है उससे पढ़ा है। भले क्या करे कृष्ण को लेके ये मायावादी दुर्योधन। तमाम दुनिया अगर खिलाफ हो जाए तो ठीक है, क्या हुआ, भगवान गुरु वैष्णव तो संतुष्ट हो जाएगा। ये भी नहीं कर सकता, अच्छा साधु बनना चाहता है सर कोई से सामने। तो काल चर्चा उठाया था निरपेक्ष ना इले धर्म ना जाए रक्षण है, निरपेक्ष अवस्था में जाना बहुत मुश्किल है। सब ब्रह्मांड भवन करते करते अगर वासना का अंतिम स्टेज वासना का समाप्त हो गया तो उसी जीव को भगवान माना जाता है, ये भगवान है। और ये जो महाप्रभु जी कहना है ब्रह्मांड भ्रमित गुण भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद भाई भक्ति लता ठीक है। गुरु और अनुग्रह नैव अपमान पूर्ण प्रशांत है, ठीक है ना। भगवान कहे गुरु और अनुग्रह नैव अपमान पूर्ण प्रशांत है, पूर्ण प्रशांति अवस्था को प्राप्त करता है। बिना गुरु की पा गुरु वैष्णव की पा कुछ नहीं होता, कुछ भी कर लो गुरु के अनुग्रह के द्वारा आत्मधर्म प्रकाशित हो जाता है अंदर में हृदय में, और जीवों का अंदर में भक्ति लाता जो बीज जो है गुरु के द्वारा रोपित हो जाते। पापा जी ने कहे कि गुरु की पा और कृष्ण की पा अलग मत समझो। पोपा जी ने कहा बार बार, ये आम आदमी उल्टा समझते हैं,
जो गुरु कृपा है वास्तव सदगुरु का जो कृपा है वही कृष्ण का कृपा है, अलग नहीं है। जब गुरुदेव प्रसन्न होके कृपा संचारित करते हैं हमारा दिल में, तो ना जाने कहां कहां से इतना पावर आ जा, शक्ति आ जा, तब अंदर में एक यू नो हर वक्त इच्छा पैदा, सेवा का भावना। ये जो सेवा का भावना को, ये जो जीवों का अंदर में सेवा का जो बसना है, इच्छा का जो इनकालकेट करना, ट्रांसलेट करना, इसी को भक्ति लता बीज बोला जाता है। सेवा का बसना पैदा हो जाता है, ये भक्ति लता बीज। भृत्यों का काम है प्रभु का सेवा करना, तभी इसको भक्ति माना जाता है। भक्ति के माने भगवान गुरु वैष्णव का संतोष विधान का परिपूर्ण प्रयास प्रचेष्टा, अपना सुख, अपना शांति, अपना सब व्यवस्था करना, ये भक्ति नहीं है। तो भक्ति लता जो बीज जो है ये क्या है, ये हमने बता दिया। जो जे गुरु जी का हृदय में जो सेवा का जो लहर चल रहा है, सेवा चल रहा है, भगवत सेवा का हर वक्त ट्रिमेंडस खिंचावट है। गुरु जी का हर वक्त भगवान का सेवा में लगन है। ये जो लगन है गुरु जी का अंदर में, ये जो सेवा का जो वासना का संचारित करना, जो अनुगत भक्त हैं, शरणागत भक्त हैं, गुरु जी के सामने आए हुए हैं, जो कृपा मांग रहे हैं अंदर से निष्कपट भाव से, दीक्षा का मतलब है, दीक्षा देने का साथ साथ ब्रह्मांड भूमिति गुण भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता बीज। गुरु कृष्ण प्रसाद में क्या होता है, इसका अंदर में जो सेवा का वासना रूपी जो बीज है ये संचारित कर देते हैं, रोपण कर देते हैं। और रोपण करके करने का बाद तो तुमको हमारा काम ये बनता है कि माली जैसा गार्डनर, माली का काम है बागान का जो बगीचे का देखभाली करना, क्या पानी क्या देना है, क्या छांटना है, पेड़ पौधा जो विकास, सब ये सब काम माली का है, गार्डनर का है। तो माली लिखा हुआ है चैतन्य चरितामृत में, माली होइया से बीज हृदय खेते, रोपण करने का बाद इसका बाद पानी देना है, क्योंकि बिना पानी, बिना लाइट, बिना सूर्यालोक और हवा, पेड़ पौधा उसका जो क्रीपर है अंकुरत गम होना संभव नहीं। तो ये जो है इसमें सोवन कीर्तन जल सेचन करने के लिए बताया गया, हर वक्त ये सोवन कीर्तन जल सेचन करते करते अब ये जो बीज है ये अंकुरित गम आएगा। भक्ति लता का बीज जो गुरु जी का पास प्राप्त हुआ है, जो अहेतु की कृपा के द्वारा कृष्ण स्वयं गुरु रूप धारण करके वो बीज जो मेरा हृदय में दे दिया, इसका बाद मेरा काम क्या बनता है, कृष्ण सेवा ही करना, दूसरा कोई सेवा माया का सेवा नहीं करना। सेवा दो ही है, ये नहीं तो एक तो कृष्ण सेवा करो, अगर नहीं करेंगे बोलो तो माया का सेवा कर, दोनों में एक नहीं करेंगे मतलब होता ही नहीं, दोनों में एक ही नहीं करेंगे होता ही नहीं, या तो माया का करो या तो भगवान का करो। सेवा में उदासीन हो जाए तो तमाम अव्यवस्था फैलेगा, तरह तरह का समस्याएं घेर लेंगे हमको। जब हम उदासीन हो जाएंगे सेवा में, जितना सेवा में इंटेंसिटी लगन बढ़ते चले वो गुड सिम्टम है, ग्रीन सिग्नल। जितना सारे अनर्थ है गुरु कृपा के द्वारा नाम संकीर्तन करते करते ये अवश्य हृदय से चले जाएंगे। हरिनाम, हरि संकीर्तन, हरिनाम जप, हरु कथा श्रवण गुरु जी से, गुरु वैष्णव से, अभिन्न
गुरुपाद पद्म वैष्णव से भजन का जितना सारे बाधाएं हैं, विपत्ति विपत्तियां सब धीरे धीरे हट जाएंगे। और गुरुमुख गुरु गुरु मुखारविंद से, साधु गुरु वैष्णव का मुखारविंद से जो ऑथेंटिक साधु है, मतलब जो सौतो पंथा में अवस्थित नहीं है, ऐसा साधु को गुरु जी के साथ समान दृष्टि नहीं करनी चाहिए। जो बिल्कुल सौतो पंथा में अवस्थित है, इसका बारे में बहुत सारी चर्चा हो सकता है। गुरु जी का अंदर में गुरु जी के लिए मेरा प्यार है, वैष्णवों के लिए प्यार नहीं है, ये झूठा है, हो ही नहीं सकता। गुरु जी के लिए मेरा प्यार है और वैष्णवों के लिए मेरा प्यार नहीं है, झूठा हो ही नहीं सकता। भक्तिमय ठाकुर जी ने बताया जो गुरु तत्व है वैष्णव तत्व है, एक ही है। जो वैष्णव तत्व को गुरु जी से अलग से दर्शन करने का प्रयास प्रचेष्टा में लगे रहते हैं वो मायावादी है, उसका कोई सुविधा नहीं होगी ना। जिस समय जिस मुहूर्त जिस पल भर समय में गुरुपाद पद्म से मैं अलग होने का कोशिश करूं, विच्युत होने का प्रयास प्रचेष्टा करूं, तो दुनिया का समस्या मेरा सामने आन पड़ेगा, सब आएगा मेरे को मारने के लिए, घेरने के लिए। प्रभात बताएगी इनएविटेबल, एकदम अवश्य है। ऐसा कहते कहते साधु गुरु संग करा, साधु गुरु वैष्णव का संग करना यही भक्ति राज्यों का सबसे बड़ा ये रास्ता है। भक्ति लता को बहुत बहुत प्यार के साथ, बहुत जत्न बहुत जत्न के साथ इसको देखभाली करना है, नहीं तो तमाम समस्या आके मेरे को भजन से विच्युत कर देंगे, विच्युति कर देंगे। श्रेयानुद्य मज्ञात ज्ञान योग्य परम तप सर्वान कर्मान अखिलम पार्थो ज्ञानी परिसमापति, एक श्लोक है आगे आए। श्रेयानुद्य मज्ञ, इस बात को इसलिए उठाया क्योंकि मेरा मन में लगा ये जो द्वादश अध्याय का श्रेयो ही ज्ञानाभ्यासाज ज्ञानात् ध्यानम विशिष्यते ध्यानात् कर्म फलस्त्यागात् शांति निरंतरम, मेरा हृदय में ऐसा लगा कि इस बात का खुलासा नहीं हुआ, इसलिए दोबारा इसको थोड़ा टच करें फिर आगे चलेंगे। यद्यपि ये इजी है फिर भी देखने में कॉम्प्लिकेटेड है, समझने में मुश्किल है, इसीलिए ये श्लोक को उठाया पहले। श्रेयानुद्य मज्ञात ज्ञानयोग्यम परम तप, भगवान श्री कृष्ण ने ये बात को उठाया अर्जुन के सामने है। अर्जुन जितना सारे दुर्बमय योग्य है, दुर्बमय योग्य मतलब मैटर ओरिएंटेड, मैटर ओरिएंटेड जितना सारे मैटर है, मैटर ओरिएंटेड जो योग्य है मतलब मेटेरियल जगत में स्पिरिचुअल कनेक्शन के अलावा जो कर्म करे वो तो मेटेरियल कनेक्शन, मेटेरियल सब क्रियाक्रम है, कोई ताल्लुकात नहीं है भक्ति का साथ। भगवान अर्जुन को बताए हैं श्रेयानुद्यमय योग्याद ज्ञान योग्य परंत, अगर कोई दुब्यमय योग्य भी करे भगवान के लिए ही करने, मेटेरियल मेटेरियल बस मेटेरियल चीज तो इकट्ठा करना ही है, करना है ना। भगवान का कोई भी कुछ करने जाओ, अर्चन करने जाओ, योग करने जाओ, तो आपको लकड़ी लाना पड़ेगा, घी लाना पड़ेगा, ये लगाना, सब तो मेटेरियल चीज लाना ही पड़ेगा। मैटर ओरिएंटेड है ना, कुछ भी करो भगवान के लिए कुछ करना चाहते हो तो ये करने का जो मेटेरियल श्रेयानुद्य जो दुर्बमय योग है, अब भंडारा होगा भगवान का, भोग होगा, कोई उत्सव होगा तो बाजार से लाना पड़ेगा, सारे आइटम लाओ, उसका बाद उसको पकाओ, उसका बाद भगवान को भोग लगाओ, तो ये तो विधि है। तो ये जो दुर्बमय योग्य ओरिएंटेड है, सारे दुर्ब है। मानसी सेवा में जो दुब्बों का आयोजन है, कलेक्शन है, वो मानसी है, फाइन रूप में मैटर मैटर ही है,
मैटर जड़ भूमिका में हम मैटर को स्पर्श कर सकता, देख सकता, और ऐसा भी मैटर है जिसको देखा नहीं जाता, जैसा माइंड है, माइंड तो मैटर है, इंटेलेक्ट है, जड़ बुद्धि है, जड़ है, दिखाई नहीं पड़ता, जड़ मन जड़ बुद्धि को दिखाई नहीं पड़ता। भगवान खुद कहे भूमि राप अनलो वायु खंग मन बुद्धि रेवच अहंकार इतियम में प्रकृति रश्चधा, आठ किस्म का प्रकृति बता दिया, तो ये कैसे क्या करे। विचार ये हैं द्रव्यमय यज्ञो जो है, भगवान का कहने का मतलब है, भक्तिमय ठाकुर बहुत सुंदर इसको विचार दिखाए और भक्तिमय ठाकुर का अनुगत्य में मैं करने का कोशिश कर रहा हूँ। श्रेयानुद्रव्यमय यज्ञात, यज्ञात मतलब ये कंपैरेटिव स्टेटमेंट है, हैं हैं। द्रव्यमय यज्ञों से अर्जुन ज्ञान योग, ज्ञान योग अच्छा है, श्रेयानुद्रव्यमय यज्ञात ज्ञान योग है ना, श्रेयानुद्रव्यमय यज्ञात जो ज्ञान योग्य अच्छा है। क्यों? सर्वान कर्मा अखिलम ज्ञाने परिसमाप्ते, कहने का मतलब है हम कोई कुछ भी ना करे, चुपचाप मायावादी जैसे कहते हैं, तो हम कर्म संन्यास क्रिया, तो महाराज आप कर्म संन्यास किया कैसा करना, बोले हम कमाते नहीं कुछ, ठीक है आप कमाते नहीं कुछ नहीं हो, कर्म संन्यास तो ऐसे होता नहीं, कर्म संन्यास दिखाओ आप, कर्म संन्यास जो आपने किया है वो कैसे किया है, कर्म संन्यास जो आप जो कह रहे हो कर्म संन्यास, आपका शरीर का जो क्रियाक्रम है ये तो छूटा नहीं, आपको करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा इधर उधर, खाना पड़ेगा, सोना पड़ेगा, नहाना पड़ेगा, शौचालय जाना पड़ेगा, तो आप कैसे कर्म छोड़ दिया महाराज। कर्म छोड़ने का जो विधान है गीता में कदापि नहीं है, गीता में कदापि नहीं है कि कर्म छोड़ के भग जाओ, ऐसा नहीं है। जो व्यक्ति ज्ञानी होकर अटैचमेंट छोड़कर वैराग्यमान होकर कर्म और कर्तव्य का बाहर जाकर मेरा कोई कर्म नहीं है, भगवान जैसे कहे ये जगत में मेरा कोई कर्तव्य कर्म नहीं है, त्रिशु जगत है ना, ये जो त्रि जगत में है मेरा, ये त्रि जगत में मेरा कोई करने का कुछ नहीं है, ये त्रि जगत में मेरा करने का कुछ नहीं है, फिर भी मैं कर रहा हूं, ये त्रि जगत में मेरा करने का लायक कुछ नहीं है, फिर भी भगवान बोले ये त्रि जगत में मेरा कुछ करने का है ही नहीं, फिर भी मैं कर रहा हूं। तो ये जो कर्तव्य, कर्तव्य कर्म और कर्तव्य, इसका ऊपर जाके कर्म करने का जो एक तरीका है, कर्म करने में उसका ही अधिकार है, वो प्रकृष्ठ हो कर्मयोगी। जैसा कर्मों में कोई आसक्ति नहीं है, कर्म फल में कोई लगन नहीं है, कुछ नहीं है, कर्म और कर्तव्य का बाहर गया, वो वैराग्यवान है, ज्ञानी है, सब कुछ जानता है, फिर भी वो कर रहा है, और जिन्हें है वास्तविक पक्ष में जो ज्ञानी है वही श्रेष्ठ कर्मी। कहने का मतलब है श्रेयानुद्रव्यमय यज्ञात ज्ञानयोग्यम ज्ञानयोग्यम परम तपः, इसका मतलब है मायावादी कहते हैं कि हम कर्म संन्यास किया, लेकिन कर्म संन्यास कैसे किया, खाना उठना बैठना चलना सब तो कर रहे हैं, तो कर्मों का बाहर किसी को जाने का हिम्मत नहीं, यहाँ तक कि भगवान जो आविर्भाव हुए हैं भगवान भी कर रहे हैं सब कुछ, लोक शिक्षा के लिए सब कुछ कर रहे हैं, और श्रेयानुद्रव्यमय यज्ञात का मतलब यह है कोई अगर कुछ कुछ
निकम्मा बन के अगर बैठे रहे तो उसका क्या तरक्की हो सकता, वो तो कुछ कर रहा ही नहीं। कोई क्रियाक्रम करे तो करे किस लिए करे, क्यों करे, उसका बाद क्या होगा, एक किस्म का तो नॉलेज तो आएगा। कोई कर्म करे तो किस लिए करे, बेमतलब तो नहीं करेगा, उसका क्या कारण है, किस लिए करे, उसके क्या सुविधा होगी, पूरा जो एक नॉलेज बन के कोई भी क्रियाक्रम करो इन द फॉर्म ऑफ एक्सपीरियंस रह जाता है, रह जाता है ना। तो भगवान के लिए कर्म करो, अरे आपको अगर समझ में नहीं है कि भगवान को चीज कौन चीज है, कैसे भगवान का स्थिति है, इसमें मेरा क्या सुविधा होगी, ये सब जो सारे विषय है इसका कोई जानकारी नहीं है तो क्या होगा। विराट भंडारा किया, भक्तिमठ कह रहे हैं तमाम हम कर्म योग्य किया, हमने सारे द्रव्यमय योग्य किया। आज द्रव्यमय योग्यों का बाहर द्रव्यमय योग्यों परिसमाप्ति होने का बाद व्हाट इज द नेट आउटकम, ये जो भंडारा किया, एक मिसाल दे, उदाहरण दे दे, हमने बड़ा भंडारा किया, सब कुछ किया, लोगों को भी बुलाए हैं हरि कीर्तन कराने के लिए, सब कुछ किया, लेकिन सारे ये जो उत्सव होने का बाद मेरे को विचार करना है व्हाट इज द नेट आउटकम। मैंने जो किया सुबह शाम इतना परिश्रम किया, मार्केट गया लाया, इतना लोगों को लगाया, सब कुछ किया, भंडारा करवाया, हरिकथा कीर्तन की व्यवस्था किया, बट व्हाट इज द नेट आउटकम, इसमें क्या नेट आउटकम है, नेट आउटकम क्या है, कोई समझे इसका नेट, वास्तविक जो है इसका नेट आउटकम क्या है, ये सोचना है, ये आउटकम जो है किस फॉर्म में आएगा। हैं, सत्कर्म करो तो उसका भी एक्सपीरियंस का फॉर्म में आएगा। तो कहने का मतलब है ये जो भक्ति, ये जो श्लोक में ये जो भगवान श्री कृष्ण बताया अर्जुन को, ये किस लिए द्रव्यमय योग्यों से ज्ञान योग्य श्रेष्ठ है, इससे अच्छा है, क्यों, बजे सर्वान कर्माणा खीलम ज्ञाने पर, जितना भी जो कुछ भी कर्म करो इन द फॉर्म ऑफ एक्सपीरियंस ज्ञान के रूप में रह जाता है, ज्ञान के रूप में रह जाता है ना। सर्वान कर्म अखिलम ज्ञाने परिसमाप्ति, ज्ञान में ही उसका समाप्ति है, और ज्ञान कर्म, ये ज्ञान जो है परिपक्व अवस्था में भक्ति का नामांतर है। ज्ञान जब परिपक्व अवस्था में हो जाए, ज्ञान वो भक्ति और ज्ञान समान एक ही हो जाता है। ज्ञान का परिपक्व अवस्था में ऐसा होता है, जो ज्ञान है वही भक्ति हो जाता है अंतिम समय। तो जो भी है भगवान, ये जो 12 नंबर श्लोक में कल चर्चा किया था तो इसका खुलासा और जरूरी है। श्रेयो ही ज्ञानाभ्यासाज ज्ञानात ध्यानम विशिष्यते, ध्यानात कर्म फलत त्यागा क्षति निरंतरम। ये बात समझ में आई नहीं, क्या बात है, कहने का मतलब है अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ है। अभ्यास मतलब कोई क्रियाक्रम का अभ्यास करते चलो, ये अभ्यास प्रैक्टिस, अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ है। क्यों अभ्यास कर रहे हैं, उसका बात क्या मिलेगी, और ज्ञान से ध्यान श्रेष्ठ है, और ध्यान से कर्मफल त्याग श्रेष्ठ है, क्योंकि त्याग के द्वारा पराशांति मिलता है। अभी भी क्लियर नहीं हुआ इसलिए चर्चा हो रहा है। कहने का मतलब भगवान कह रहे हैं कि अभ्यास करते चलो तो ठीक है, अभ्यास ही न तू कुंती हो वैराग्य न चौग्य, ठीक है कि अभ्यास से ज्ञान अच्छा है, अभ्यास से ज्ञान अच्छा है, ज्ञान से ध्यान अच्छा है, ध्यान से कर्मफल त्याग अच्छा है, निष्काम कर्मयोग श्रेष्ठ है। यदि अगर उपास्य तत्व का विषय में, यदि अगर उपास्य तत्व का विषय में कोई ज्ञानी नहीं है
कोई कोई नॉलेज नहीं है क्या कर रहा है, कि प्रैक्टिस कर रहा है, जैसे मेसिंग कर रहा है ना, रोबोट करता है ऐसा। यदि अगर उपासना तत्वों का विषय में है कोई नॉलेज नहीं है, कुछ नहीं है, बस बेफालतू करते रहे, जब निष्काम यू नो ये जो शुद्ध प्राणायाम आदि नाम जप अभ्यास, ये आध्यात्मिक उन्नति कुछ नहीं होने वाला है। वो बोले बाद में होगा, कैसे होगा? यदि अगर उपासना तत्व का विषय में कोई नॉलेज नहीं, कोई लेना देना नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, प्राणायाम आदि करते चले, नियम संयम आदि करते चले, नाम जप आदि अभ्यास करते चले, इसके द्वारा आध्यात्मिक उन्नति होना संभव नहीं। बिना कुछ समझ के कुछ करना, इससे तो बढ़कर कुछ समझ के करना, बिना कुछ समझे हुए कुछ चीज करना, इससे तो अच्छा है कुछ समझ के करना। किस लिए करें? कुछ समझ बिना समझ में करना और कुछ समझ के करना, ये तो अच्छा है समझ के करना, ये तो ज्ञान है, ज्ञान अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ है। इसीलिए बताया गया अज्ञों, जो इग्नोरेंट पर्सन है, अज्ञो व्यक्ति के लिए केवल अभ्यास, केवल अभ्यास मेसिंग का माफिक, इससे बढ़कर थोड़ा समझ के करो, अभ्यास समझ के करो, समझ के करो, इसलिए कुछ समझना यह अच्छा है। इसीलिए कहा गया अज्ञों, जो इग्नोरेंट है, इसके लिए केवल अभ्यास की जो व्यवस्था है उससे अच्छा तो अध्यात्म तत्व व उपास्यो गुण कर्मादि श्रवण रूप ज्ञान आलोचना, ये किस लिए कर रहा है, इसका बाद क्या होगा, इसका अल्टीमेट रिजल्ट क्या है, उपास्यो का गुण कर्मादि श्रवण रूप जो ज्ञान आलोचना है, चर्चा है, ये उससे बढ़कर है, क्योंकि उसमें असर पड़ेगा। द्वारा ऐसा परोक्षो ज्ञान जो बाह्य आलोचना, ऐसा जो ऐसा माफी जो परोक्षो ज्ञान का जो बाह्य चर्चा है, इससे बढ़कर है इष्टो विषय, जो इष्ट वस्तु है इसका विषय में गुरुचरण में सहारा लेकर, गुरुचरण का गुरु शास्त्रों साधु मुखारविंद से इसका जो डायरेक्ट रियलाइजेशन है इसको समझना, और उसका बाद ऑटोमेटिक सुनने का बाद ही ध्येय वस्तु का विषय में एक लगन लग जाता है, जो काल धाम चर्चा में बताया था ना, कपिल जी महाराज का जो कहना है, कपिल जी महाराज बताए ना, मद गुणो श्रुति मत्तेनो, मद गुण श्रुति मत्तेनो, मई सर्वो गुहा सही मनोगति रविच्छिन्ना यथा गंगाम्बसम मधु, ये बताया था ना, यही तो आई बात समझ में, यही तो आया। तो ये जो पहले वाला जो बताया था परोक्षो ज्ञान का वाह्यो चर्चा, इससे अच्छा तो है इष्ट वस्तु विषय में गुरु वैष्णव का हृदय में जो डायरेक्ट फीलिंग है, वो गुरु शास्त्रों गुरु शास्त्रों साधु मुखार बिंदु से समझने का कोशिश करो, उसमें लगन लग जाएगी, प्रगाढ़ चिंता करना, इष्ट वस्तु का ध्यान लग जाएगा, है भागवत में है ना, जन्माद इनो पहले जो भागवत का श्लोक है जन्मादसो, ये बताया धर्म प्रज्जित कैत्यवत्र, ये बताया निगम कल्प दुर्गल, ये सब चर्चा करना, चर्चा करके देखना, इसमें लिखा हुआ है। ये एक करते करते भगवान दिल में बैठ जाता है, हटता ही नहीं। इष्ट वस्तु का ध्यान अच्छा है, क्योंकि तत्व वस्तु का बारे में सुनने का बाद थोड़ा उसका मन में लगन लग जाए तो प्रगाढ़ चिंता करना, इष्ट वस्तु का ध्यान करना अच्छा है। शब्द हृदय अवरुद्ध थे, कहां तक चर्चा करें, शब्द हृदय अवरुद्ध थे, है ना, चर्चा किया ना भागवत में,
ये क्या है, यही तो बात है, इष्ट वस्तु ध्यान हो जाएगा। और ये जो ध्यान बैठे बैठे ध्यान, ये जो ध्यान है, ये ध्यान से भी बढ़कर है कर्मफल त्याग करने का जो जो विषय है वो अच्छा है। क्यों? अगर ध्यान होते रहता है लेकिन अंदर में कर्मफल का वासना का त्याग नहीं हुआ, अब ध्यान थोड़ा बहुत टूट भी जाए फिर मटेरियल जगत का आकर्षण आए फिर मेरे को, ऐसा बहुत हुआ। पंचम स्कंद में जाओगे देखोगे हैं अग्निध्रो आदि हैं प्रिय व्रतो, उसका बात बात का सो जो चर्चा है वो करके देखना, बहुत सारे ऐसा हुआ है ध्यान करते करते टूट गया सर, बस अब जड़ वासना तो गया नहीं, बस फिर से उसको संसार में फेंक दिया। हो सकता, और गोपियों का ध्यान है आंखें मिलकर आंखें खुलकर, ये अलग सा चीज है, ये ध्यान अलग सा चीज है, इसके साथ इसका तुलना नहीं किया जाता है, ये तो गीता का बेसिक चीज है। तो इससे अच्छा क्यों बोला गया कर्मफल का आसक्ति वासना चित्त, क्योंकि वासना वासना आसक्ति चित्तों को कलुषित कलुषित करने वाला है। इष्ट वस्तु में परमानेंट टेम्पोररी नहीं स्थाई रूप में चित्त समाधान करना संभव नहीं हो पाएगी, संभव नहीं अगर चित्तों में कंटामिनेशन है। ध्यान का अवस्था चित्त समाहित तो होने का बाद, ध्यान भंग हो जाने का बाद अगर कोई जागतिक वस्तु में फिर से लगन आ गया, हो सकता अग्निध्रुव का हुआ है, अग्निध्रुव का हुआ है, स्वर्ग का अप्सरा आई नित्य करना शुरू कर दिए, ध्यान बहुत हुआ, बास हो गया, ध्यान छूट गया। अरे को देखा भरत जी महाराज का भी एक एक किस्म का ध्यान ही है वो, वो टूट गया, बीच में घुस गया एक हिरण हिरण का बच्चा। तो ये है खिंचावट जो है पूरा एकदम साफा करना है, जो प्रसिद्ध चैतन्य महाप्रभु जी ने बताया, ये इससे बढ़कर साइंटिफिक नहीं है, फिर भी कंपैरेटिव स्टेटमेंट के लिए मैं चर्चा करने को मजबूर हूँ, करना जरूरी है। फलाकांक्षा चित्त चित्तों में इतस्तत इधर उधर भागते रहेगा, इसमें क्या होगा, धर्म जीवन का उन्नति होना संभव नहीं। केवल अभिमान कपट भाव धर्म ध्वजिता ये बढ़ते रहेगा, मैं बड़ा साधु हूं। तो देहोधारी जीव के लिए अभ्यास योगी होना क्यों और ज्ञान मार्गी सन्यासी होना क्यों, भगवत ध्यान परायण भगवत ध्यान परायण भक्त ही हो, भगवत ध्यान परायण भक्त सर्वथा कर्मोत्याग करना किसी के लिए संभव नहीं, कुछ ना कुछ कर्म तो करते ही रहता है। तो इसलिए इसमें गहरा विचार है, कर्म फल त्याग करके कर्मों कर करने कर्म करके कर्म करना श्रेष्ठ है। सुतरांग इसमें क्या होता है, कर्म फल कामना त्याग करके कर्म करते जाओ, ये श्रेष्ठ पद है। क्यों? उसमें कामना रहने से, कामना अगर हृदय में रहने से, अभ्यास योग ज्ञान ध्यान योग कुछ भी नहीं टिकेगा, किसी में सिद्धि नहीं हो, कुछ नहीं। एकमात्र भक्ति का रास्ता प्रबल है, उसका बारे में इसीलिए मैं शुरू किया था, इसी में भक्ति रवैनम नयति भक्ति रवैनम दर्शयति भक्ति वश पुरुष भक्ति रेव अभ्यसी। भक्ति रास्ते में मार्ग में जो भगवान ने बताया ना गीता में आगे चल के, क्यों ये सब कंपैरेटिव स्टेटमेंट बताया ना भगवान, जो अनन्य चिंता लेकर मेरा मई एव मन आदर्श मई बुद्धि निवेशयो निवेशी मई एव अतो ऊर्धम न संशय इत्यादि चर्चा हुआ। इसका पहले और भी हुआ था, जेतु सर्वाणि कर्माणि मयि संन्यस्तो मत्परः अनन्येन नैव योगेन मां
धायंत उपासते तेषां समुद्धर्त्वा मृत्यु संसार सागरत भवामी न चिरत पार्थो मय्यावेशित चेतसा। भक्ति राज्यों का जो विषय है भगवान इसको प्रायोरिटी दिया, इससे सबसे बढ़कर भक्ति हमको ले जाएगा भगवान के सामने। भक्ति रवि नयति भक्ति रविन दर्शयति है, भक्ति भगवान को खींच के लाएगा, भक्ति के द्वारा ही भगवान का साथ मिलन हो सकता है सब कुछ। भक्ति रेव हुयसी भक्ति रवैनम नयति भक्ति रवैनम दर्श, भक्ति भगवान को दिखाता भक्ति ले जाता है। भक्ति बस पुरुषा, भगवान भक्ति का बस है, भक्ति का ऊपर कुछ नहीं है। तो इसलिए बताएं भक्ति रेव हुयसी, भक्ति सबसे ऊपर है, इससे ऊपर और कुछ नहीं है। तो इसीलिए चर्चा हुआ था ये सब विषय 12 नंबर का श्रेयो ही ज्ञानाभ्यासज ज्ञानाध्यानम विशिष्यते ध्यानत कर्म फल त्याग त्याग छंति निरंतर। जब तक कर्म फल में युक्त वैराग्य का रास्ते में ना चले जीव, तब तक शांति का कोई विषय नहीं। ऑल प्रॉपर एडजस्टमेंट, विषय का ओर खिंचावट और विषय से वैराग्य दोनों में एक भी कामयाब काम का नहीं है। अटैचमेंट एंड डिटैचमेंट, आकर्षण विकर्षण जो कुछ भी है वो मेरा कोई क्या काम का है। तमाम वस्तु को भगवान का सेवा में लगाया जाए तो इसका सबसे बड़ा फायदा है। काल चर्चा किया था भक्तिमय ठाकुर का कहना है शुद्ध शुद्ध भक्ति मार्ग में शुद्ध भक्ति प्राप्त करने के लिए, शुद्ध भक्ति को प्राप्त करने के लिए दो मार्ग है, एक साक्षात मार्ग है डायरेक्ट वे आउट, और एक दूसरा कम मार्ग है क्रम मार्ग ग्रेजुअल प्रमोशनल प्रोसीजर। लोग श्रद्धोदित साधु संघों के द्वारा सब कुछ हो सकता है अगर मिले तो, साधु संघ तो मिलना बहुत मुश्किल है, अगर मिले तो और कुछ दरकार नहीं। साधु संघ में हरिकथा श्रवण के लिए जो लोभ है खिंचावट है ये आपको तरक्की का ओर ले जाए ऑटोमेटिक। जैसे नरोत्तम ठाकुर व्याख्या किया था उस दिन, क्रोध भक्त विद्वेषी जने, क्रोध अगर क्रोध को आपका अंदर में क्रोध है ना, अगर क्रोध को यूटिलाइज करना है भगवत भजन में, अरे क्रोध को कैसे लगाए, हाँ लगाया जाए क्रोध को भी लगाया जाए। नरोत्तम ठाकुर दिखाया क्रोध भक्त विद्वेषी जने, किसी ने गुरु वैष्णव को निंदा कर रहा है, हमारा संप्रदाय का निंदा कर रहा है, एकदम सेटअप कर देना उसको, चुप करा देना, जवाब देना चाहिए। क्रोध क्रोधित होना, प्रभुपाद जी ने बताए विष्णु वैष्णवेर अपमाने अधैर्य हवा भक्तिर लक्षण। विष्णु वैष्णव भगवान का गुरु वैष्णव का अपमान में अगर मैं शांति के साथ जी रहा हूं इससे तो बढ़कर मरना ठीक है। हमारा आंखों के सामने गुरु वैष्णव का अपमान हो रहा है, मैं शांति से जी रहा हूं, ये कौन सी शांति है, ये भक्ति का कुछ विषय नहीं है, भले भक्ति है ही नहीं, उसका संबंध कहीं हुआ ही नहीं, ये मायावादी है। प्रभुपाद जी का कहने का मतलब है गुरु वैष्णव का अपमान में उसका समाधान करना, जवाब देना। देवी मैया ने बहुत कुछ कही, जब शिव जी का अपमान हो गया बहुत सारी चीज कही ना, हैं, जवान को खींच कर उसको निकाल दो। पहले तो बताया दक्ष प्रजापति जो शंकर भगवान का अपमान किया उस समय देवी जी ने बताई थी दोषानो परेशान ही गुणेशु साधव गृहणंत केचित न भवादृशा दिया गुणांश फलगुण बहुली करिष्णवो महत्तमस्ते
महस्तमस्तेषु अविद्वत् भवानघम। कोई अगर साधु है, ऐसा साधु भी है जो दूसरे का दोष दे, दोष देखना इसका स्वभाव नहीं है। किसी का अंदर में कुछ दोष है, इसको भी गुण में बदल दिया ना, इसका इसका गुण है, देखो कितना सूरा गुण है, इस दोषों को गुण में बदल दिया। दोषान परेशान ही गुणेशु साधव गृणंती। किसी का अंदर, हमारा अंदर में खोटा है, दोष है, ना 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 ना, ये अच्छा है, देखो कैसा सुंदर है, देखा पता है। और किसी ने, किसी का ऐसा स्वभाव है दोष को दोष बोलना, गुण को गुण बोलना, ये भी किस्म का आदमी है ना, दोष को दोष बोलना, गुण को गुण बोलना, ठीक है ये भी चलो ठीक है। और ऐसा भी साधु है जो दोषों को भी गुण में बदल देना ही है, ऐसा है। ऐसा भी आदमी है जो आपका माफिक, देवी जी ने कही ये जो आपका माफिक है, ये गुणों को भी दोषों का अंदर काउंट करता है, है? काउंट डाउन प्रोसीजियर। ये गुण है, शंकर भगवान के गुण का खजाना है, आप दोषी देखते हो, हैं? दोषानो दोषानो परेशान ही गुणेशु साधव गृणंती कैचित न भवादृश्यति जा गुणांश फलगुण बहुली करिष्णवो। छोटा मोटा गुण को बड़ा चरा कर बोलते, देखो बाबा के अंदर में कितना गुण है, ऐसा बोलते है, कोई हम दुर्गुण का खजाना है फिर भी गुण देखता है, ये उसका हाइनेस है। और ऐसा भी आदमी है गुणों को भी दोषों में बदल देता है, जैसा आप है, ऐसा बोल दोषानो परिशामी गुणेशु साधो कृणंती केचित न भवादृशति जा और गुणांश फलगुणो हैं, गुणांश फलगुण बहुली करिष्ण वो महात्मास्तेषु अविद्वत् भवानघम। उसका बाद देवी जी ने ये सिद्धांत तो बताई, क्या सिद्धांत तो बताई, अगर तुम आंखों का सामने कि कोई कोई गुरु वैष्णव का अपमान हो रहा है, मेरा संप्रदाय का अपमान हो रहा है, चाहे मेरा जीवन जिंदगी चले जाए उसका जवाब देके ही रहूं, ये नियम है, नहीं तो साधु ही नहीं है। संप्रदाय का संरक्षण करना ये केशव कुशी महाराज जैसा साधु का ही काम है, प्रभुपाद केशव कुशी महाराज सीधर ये लोग का काम है, बाकी फालतू आदमी का काम नहीं। आचार्य का पद में बैठ गया, अरे जोर जबरदस्ती बैठ गया, करो मरो, मरो और मारो, अपने भी मरो और उसको भी मारो, मरते रहो, क्या करे आप, दुनिया ऐसा ही है, चूल्हे में जाए क्या करे। देवी जी ने बताई कर्णो पिधायो निर्याद जदगल्प मीशे, देवी जी ने बताई, देवी जी ने बताई, क्या बताई देवी जी ने, देवी जी ने बताई ये अगर तुम्हारा समाधान करने का कोई क्षमता नहीं है तो उस जगह से चले जाओ, जल्दी भागो। कर्णो पिधाय निर्याद जदगल्प मीशे धर्मो धर्मा वितर्ज श्रृणभीर निभिरस्वमाने छिंदत प्रसज्य रुषतिम अशताम प्रभुश्चेत जीवाम अशुमपि ततो विसृज्यत स्वधर्म। यही धर्म है, अगर जवाब देके रहो उसका जवाब देके रहो और जवान को खींच के काट दो, और नहीं तो अपने को नाश कर दो। वैष्णव निंदा सुनने का बात साथ साथ ही जीने का कोई अधिकार नहीं, क्यों सुना, यहां तो मर के उठो, नहीं तो उसका जवान खींच के काट दो, और नहीं तो जवाब दो ठीक से, और नहीं तो उस जगह से अगर कोई क्षमता नहीं उसे भागो यहां से, जल्दी चले जाओ। कर्णो पिधायो निर्याद जदकल्प मीशे, कर्णो पिधायो निर्याद जदकल्प मीशे धर्म वितर्य श्रृणभीर निभीर अस्वमाने छिंधात छिंधात छिंधात
प्रसज्जो रुषतिम असताम प्रभुश्चेत जीवभाम अशुमपि ततो विसृज्यत स्वधर्म। इसी को ही धर्म बोला गया। अब समझो क्या बात है। गुरु वैष्णव का अपमान में धैर्य को अधैर्य होना, गुस्से में आना, क्रोध को दिखाना, ये काम है। तो क्रोध को भी एप्लीकेशन दिखाया। अलोभ, लोभ किसको? मतलब भक्त संघ में हरिकथा सुनने का लोभ है। जैसे गुरुजी शिला भक्ति पुमोत्पुरी की शिव मारा, बहुत दिन पहले बताया था ना, याद नहीं है? बहुत दिन पहले, मैंने 3-4 साल पहले बताया होगा आपको, इस कथा में नहीं, पहले का कोई अंग्रेजी कथा में बताया होगा जरूर। गुरुजी पोर्ट्रास में काम करते थे और ऑफिस से जल्दी भागे आए और तुरंत एकदम ऑफिस का बैग छोड़ दिया, कपड़ा चेंज और भागे। प्रभुपाद का कथा, एक नंबर उल्टा डेंगी जंक्शन, कथा सुनने के लिए भागे। और अंदर में वो कपड़ा का जो कपर है ना, कपड़ा का जो जूता है ना, परने गया तो एक बिछुआ ने डंग मार दी। ओह क्या कष्ट हुआ होगा। जलते हैं, जलते जलते गुरुजी पहुंच गया, बस उसी अवस्था में पहुंच गया, एक बिछुआ ने डंग मार दिया, बस इतना कष्ट है, फिर भी पहुंच गया। प्रभुपाद का कथा सुनना है, जीते जी प्रभुपाद का कथा सुन के मरना है, तो प्रभुपाद की कथा सुन के ही मरेंगे आप, ऐसा विचार रखे पहुंच गया। प्रभुपाद अंतर्यामी है, समझ गया जरूर ये इसका कोई कष्ट है, समझ गया। हरि कथा बाद जब पूछा तो ये देख के हैरान हो गया, तो तमाम भरपूर कीपा डाल दिया इसका सर पे। हरिकथा सुनने में जो लव है, खिंचावट है, हैं, इष्टोलाभ हुआ नहीं, मन भ्रमित हो जाता है, मद आज ये भी इष्टोलाभ हुआ नहीं, मैं किसे जी रहा हूं, ये तमाम जो है काम क्रोध लोभो मोहो मदो मास्टर जो का यूटिलाइज नहीं हुआ। ये जो मास्टर जो है नरतमोडो को, इसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है, क्योंकि मास्टर जो है तमाम दुर्गुण का खजाना है। ये मास्टर जो का अंदर में जितना सारे दुर्गुण है सारे भरपूर है, जिसका अंदर में मास्टर जो हो गया गुरु वैष्णव के लिए बस हो गया, उसका और किसी भी हालत से कोई समाधान नहीं है। बाकी जो काम है शिला भक्ति तो माधव कुशी महाराज ये सब दिखाया, ये सब हम तो कहते रहते हैं, वो सब दिखाया कैसे क्रोध को सेवा में लगाया, काम को लगाया, ये सब महापुरुष ने दिखाया माधव कुशी महाराज। और बाकी आमा आदमी, महाराज ये क्रोधी है इसको मठ में क्यों रखे हो, हैं गुरु जी ऐसा कहते थे, वो जानते नहीं। सो काम क्रोध लोभ मोह मदो मश्चर्य, ये मश्चर्य के अलावा बाकी सब भगवान का सेवा में लगाया जाए, इसका कोई हर्जा नहीं। तो लोभ जो है, लोभ अश्रद्धा दी तो जो साधु संघ, साधु संघ में श्रद्धा बहुत ट्रिमेंडस, ये स्वाभाविक श्रद्धा नहीं है, ट्रिमेंडस श्रद्धा, पक्का श्रद्धा। श्रद्धा, श्रद्धा का डेफिनेशन क्या है? श्रद्धा शब्द कहे, श्रद्धा शब्द कहे शुद्धि विश्वास। श्रद्धा का व्याख्या है, श्रद्धा का व्याख्या क्या है? श्रद्धा शब्द कहे शुद्धि विश्वास, स्ट्रॉन्ग बिलीफ। श्रद्धा शब्द कहे शुद्धि विश्वास, ये कृष्ण चरण में भक्ति करने से मेरा तमाम कर्तव्य कर्म ड्यूटी जो है तमाम समाप्त तो हो जाए, इसके लिए अलग से कुछ करने का दरकार है नहीं। देवर्षि भूतात्मनी नाम पृथ्वी नाम नायम ऋणी चरायनो सर्वात्मना इनो शरणम शरण्यम गतो मुकुंदम परिहित कर्तम,
याद है ना, ये सब व्याख्या किया था पहले, बहुत पहले। देवसी भूतात्मनीनाम पितृणाम नायम ऋणी चराजनम, कोई कर्तव्य कर्म बचेगा नहीं अगर आपका हृदय में गुरु वैष्णव भगवान के लिए भक्ति भरपूर है, श्रद्धा है, और कोई ड्यूटी सताएगा नहीं। कोई कोई ड्यूटी नहीं है, ड्यूटी तो एक ही है, ये भगवान का चरण में। गीता का श्लोक याद है ना, ऊर्ध्व मूलम अधो शाख्यम प्राहुरव्ययम, याद नहीं है ये श्लोक गीता में है ना। ये संसार रूपी जो वृक्ष है इसका जड़ जो है ऊपर में है, और हरा पत्ता जो है, पत्ता है वो जो, ये सब नीचे है। ऊर्ध्व मूलम अधो शाख्यम, ये है संसार वृक्ष का जड़ जो है ऊपर है, है? और भगवान का अगर चरण का सेवा करे तो कोई भी कर्तव्य कर्म शेष नहीं रह जाता, कोई कर्तव्य कर्म नहीं है भगवान का अगर सेवा करे। यथा नारद जी महाराज जी बताए, यथा तरर मोल निषेचने न तिप्पन्ति तत्कंद भुजोपशाखा प्राणोपहारस्य जतेन्द्रियाणम तथैव सर्व अर्हणं अच्युतेज्या। आई बात समझ में? दो श्लोक बताया, हो सके तो अगली सप्ताह और चर्चा करेंगे इस विषय में। यथा तरर मोल निषेचन, जैसे पेड़ का जड़ में पानी दो तो पूरा वृक्ष का नरसिमेंट हो जाता, हरा भरा हो जाता। यथा तरर मोल निषेचने न तिप्पन्ति तस्कंदो भुजोपशाखा प्राणोपहारस्य जतेन्द्रियाणम तथैव सर्व अर्हणम अच्युतेच। अच्युत तो भगवान का सेवा करो, इसमें तमाम अनंत ब्रह्मांड का सेवा अपने आप हो जाएगा। बेफिक्र रहो, बेफिक्र रहो, पूरा दुनिया तमाम अनंत ब्रह्मांड का सेवा, भगवान तृप्ति हो जाए, भगवान संतुष्ट हो जाए तो समान ब्रह्मांड तुष्टि हो जाता है। तो ये जो है लोभ अश्रद्धा, ये भी स्वाभाविक श्रद्धा नहीं, तात्विक श्रद्धा। लोभ और श्रद्धान्वित तो साधु संघ के द्वारा ये जो श्रवण कीर्तन का साधन चलते रहता है, ये श्रवण कीर्तन आदि साधन ये साक्षात मार्ग, और दूसरा क्रम मार्ग है। ये जितना सारे विचार बताया है ये क्रम मार्ग है, लेकिन अगर ऐसा श्रद्धा पैदा हुआ, लोभ पैदा हुआ साधु संघ में हरि कथा, इसलिए बताया गया चैतन्य चैतन्य में साधु संगे कृष्ण नाम यही मात्र चाय संसार जीनित यार कोनो वस्तु न, साधु संग कृष्ण नाम बस यही चाहिए, अकला कृष्ण नाम नहीं हो सकता। बाकी जो है वो कर्म मार्ग के बारे में सारे बताया, क्योंकि तरह तरह का विचार बताया, क्योंकि एक आदमी तो एक किस्म का नहीं है, भगवान सब हर कोई के लिए विचार करके ये सब बताया था। और काल काल इस चर्चा हुआ था इधर, जो अदिष्टा सर्वभूतानां मैत्री हो करुण एवच निर्ममो निरहंकारः समो दुख सुखम खमी संतुष्टः सततम योगी जतात्मा दृढ़ निश्चय हो मय्यार्पित मनोबुद्धिर जो मद्भक्तो स्वामी प्रिय। अब को में को प्रिय है को नहीं प्रिय है इसका बारे में चर्चा कर रहे हैं भगवान। कौरमिया सबसे बड़ा प्रिय प्यारा है। काल काल विषय इस बात को उठाया था, जिसका देश नहीं है किसी को, ये हो सकता है कि किसी को किसी के ऊपर देश नहीं है, लेकिन ये होना मुश्किल है जे किसी ने इसके ऊपर देश किया फिर भी देश नहीं। किसी के ऊपर किसी का दोष, किसी के ऊपर किसी का जो देश है ये नहीं है, ये हो सकता, कभी भी हो सकता, लेकिन ये असंभव है। जो जिसने देश करता है, देश कर रहा है,
फिर भी उसका ऊपर देश नहीं करना। क्या ही बात समझ। जो व्यक्ति अदृष्ट सर्वभूतानां, सर्वभूतों का, सब भूतों का लिए इसका कोई भी देश नहीं है, मैत्रो है। मैत्रो मतलब सब कोई को मैत्रो भावापन्न, सबका साथ दोस्ती है। हेलो जस्मिन हैं, ये जो श्लोक है उपनिषद, उपनिषद से मैं कभी कभी चर्चा करता हूँ। जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत विजानतः, ये उपनिषद का श्लोक है, इसको याद करना चाहिए, याद करना चाहिए, इसको ध्यान में रखना चाहिए, तो कभी भी किसी का साथ विद्वेष नहीं होगी। जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत विजानतः, जब कोई संत महात्मा पूरा दुनिया को अपना जैसा दिखता है, आई बात समझ में, जो अपना जैसा देख रहा है, जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत विजानतः, जब जानता है कि ये तमाम भूत जो है इसमें भी भगवान का अधिष्ठान है, मेरे में भी है, एक जैसा है, ऐसा अगर दिखता है, जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत विजानतः, उसका लिए विद्वेष करना संभव नहीं है। तत्रो को मोह को शोको एकत्तम अनुपश्यतः, जब अगर सब दुनिया को एक देखते हो, सबका अंदर में भगवान का उपस्थिति है ऐसा अनुभव हो रहा है, जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत विजानतः तत्रो को शोक को शोको को मोह, शोक क्या वस्तु है, मोह क्या चीज है, एकत्तम अनुपश्यत, जब एक देख रहे हो ना, जब एक ही देख रहे हो तो इसमें आपका किसका ऊपर, भागवत में बताया गया उद्धव को भगवान कह रहे हैं कि उद्धव अगर किसी ने खाते खाते व किसी समय अपना अपना जिह्वा को काट दिया, अपने आप अपना जवान जो है जिह्वा जो है, जिह्वा के खाते खाते आपका किसी भी हालत से अब काट दिया अपना जिह्वा को, खून निकालने लगा, खून निकालने लगा, अब क्या करे, अब किसको मारने जाए, तो आपका खुद का ही जो, आपका खुद का ही जो दांत दांत है, हैं आपका जो यही तो काटा है, किसको मारने जाओगे, आपका खुद का जो दांत है ना, वो दांत तो काट दिया आपका, आपका युवा को, आप खून निकालने लगा, आप किसको लाठी लेके मारने जाओगे, हैं किसको मारने जाओगे, अपने आप हो गया। ऐसा उदाहरण दिया। तो सर्वभूत में विद्वेष शून्य है, ये कोई मामूली बात नहीं है, कितना ऊंचा अवस्था है। तत्र को शोको को मोहो एकत्तम अनुपश्यत, जब एक दिख रहे हो सबके का अंदर एक जैसा, तो क्या शोक है, क्या मोह है, क्या क्रोध है, कुछ नहीं आ सकता, संभव नहीं। भगवान कह रहे हैं कि मेरा भक्त है जो सर्वभूत में सर्वभूतों का लिए देश शून्य है, विद्वेष नहीं है किसी का ऊपर, मैत्री भावापन्नो दोस्ती है सबका साथ, कृपालु है, कृपालु किस बात का, अरे महाराज ये मर रहा है, हाँ कैसे इसको बचाया जाए, ये अगर मेरा नुकसान भी कर रहा है फिर भी आहा कैसे जीवात्मा को बचाना जाए, बचाया जाए, अरे नुकसान कर रहा है फिर भी कर रहा है, इसको किसको बचाया जाए, इसको कैसे बचाया जाए, ये कृपालु। और ममता शून्य निर्ममो, निर्ममो माने ममता शून्य कब होता है, ममता कब होता है, जब माया महामाया के द्वारा मेरा अंदर में ये अनुभव होते रहता है कि ये मेरा बेटी है,
ये मेरा बेटा है, ये मेरा बीवी है, ये मेरा स्वामी है, दोस्त है, ये जो ममता है जिसका बारे में भागवत में बताया मुनेरोपी दुस्तज्जो, ये जो ममता है अननोन अट्रैक्शन फॉर सन डॉटर, अपना लड़का लड़की सगे संबंधी हैं, अपना बीवी पिता माता हर कोई का ले, ये जो एक अननोन अट्रैक्शन है, खिंचावट है, इससे पड़े हो जाना, कौन किसका लड़का है, किशेर संसार ए छायाबाजी प्राय यहां ते ममता कोरी बिठा दिन जाए। भक्त में ठाकुर जी ने बताया क्या संसार कहां से आया, कौन किसका बेटा है, कौन किसका बेटा, कौन किसका लड़का है, ये जो विचार है ये कोई मामूली बात नहीं है। ये अगर आए तो इसका जो ममता सुनो, मेरा पैसा गया, 5 लाख रुपया लूट गया महाराज, क्या करे हैं, संपत्ति गया, जितना सारे संपत्ति सब धीरे धीरे जा रहा है, तो ममता सुनो, ये नदी का अंदर में जो जुआर है भाटा, जानते हो भाटा, भाटा जानते हो, हाई टाइट एंड लो टाइट, कभी पानी का बाहर आता है कभी ले जाता है, सब ठीक है, चलो इच्छा हुआ भगवान का ले लिया, पुत्र कलत्रादि इसमें ममता सुन्न हो जाता हो जाना, और अपना शरीर के ऊपर कोई अट्रैक्शन नहीं है, ये मेरा शरीर है, मेरा इज्जत है, मेरा सम्मान का सवाल है, ये जो विषय है इस पे परे हो जाना, इसका मतलब है अहंकार रहित हो जाना। ये अहंकार रहित हो जाना ये कोई मामूली बात नहीं है। वैष्णव कौन है इसका चर्चा हो रहा है, निकालेगा किताब जल्दी। प्रभुपाद जी का कहना है कनक कामिनी प्रतिष्ठा बागिनी छाड़िया छे जारे सही सो वैष्णव। आप विचार करके देखो, आप भागादूरी कर रहे हो चारों ओर, विचार करके देखो क्या बताया प्रभुपाद जी, तब तो इधर उधर भागादूरी बंद हो जाएगा, आपका भजन में मन लग जाएगा। जिसका कनक कामिनी में भरपूर अट्रैक्शन है वह अगर आचार्यों का काम करे, बेईमानी करे गुरुवर्गों का, तमाम घटिया काम कर रहे हैं सीक्रेटली, तो क्या रखा, वो तो तमाम खानदान उजाड़ जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, कुछ नहीं बचेगा, परंपरा पूरा खत्म, सौ तो बनता खत्म हो जाए, दूसरा धारा चलेगा, वो धारा खत्म, इतना बोका है आदमी, ये दूर का नहीं सोचता, ये काल का, अरे नहीं है तो क्या होगा, नहीं हो तो क्या होगा, नहीं है तो क्या होगा महाराज, नहीं हो तो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, होगा क्या, नुकसान क्या होगा, दिखाओ मेरे को क्या होगा, बोका फुलिश, क्या होगा, क्या हो सकता है नुकसान, कम से कम तो नुकसान से बचेगा, कम से कम तो नुकसान से बचेगा, पूरा खानदान उजाड़ जाए, जो भी है देखो इधर विचार करके, भगवान कह रहे हैं कि मेरा ऐसा भक्त जो है जो सर्वभूत में सर्वभूतों का पति विद्वेष शून्य है, किसी का पति देश भाव नहीं है, जिसको किसी का पति, जिसको किसी का पति देश भाव नहीं है बिल्कुल, जिसको किसी का पति देश भाव नहीं है, सर्वदा सर्वदा मैत्र भाव है, कृपालु है, जो दूसरों के लिए चिंता करते रहते हैं, हा कैसे इसका उद्धार होगी, पुत्र कलोत्रों में ममता शून्य है, और ये मटेरियल शरीर जो है जड़ शरीर है इसमें अहंकार शून्य हो गया, और सुख और दुख में समभावापन्न, सुखों का वस्तु आया फूले नहीं समाया, इतना हंसी आ गया ऐसा नहीं, और दुख आया तो रोना धोना शुरू कर दिया है, जबकि शास्त्रों का विचार क्या है, शास्त्रों का विचार क्या है, विपद जिसको विपद समझते हो विपद नहीं है, विपदो नैव विपदो
संपदो नैव संपदो विपदो विपदो हो विस्वरणम विष्णु संपदो नारायण श्रुति यही ना विपदो नैव विपदो संपदो नैव संपदो विपदो हो विस्वरणम विष्णु संपदो नारायण श्रुति यही तो सीखना है ना। तो सुख और दुख में समभावापन्न साधु का कोई कोई रिएक्शन नहीं है, क्षमाशील है, क्षमा का नुकसान करने आ रहा है, मारने आ रहा है, फिर भी उसको क्षमा कर देना, चलो क्षमा कर दो, क्षमा गुणम है तपस्विना। ये जो भजन करने वाले इसका क्या है इसका सबसे बड़ा चीज क्या है इसका, ये जानता है क्षमा करना, ये क्षमा करना जानता है सब कोई को ना, सब कोई को क्षमा करना जानता है। जैसे काल उठा था ना इस बात को, किसी का लिए विद्वेष नहीं, किसी का लिए विद्वेष नहीं है, विद्वेष किसी का लिए नहीं है, यही तो है सबसे बड़ा चीज। सबसे बड़ा चीज यही है, किसी का लिए विद्वेष नहीं है, किसी को समझता नहीं कि दुश्मन, इसका लिए ये चर्चा हो रहा था कि जिसका किसी को पर विद्वेष नहीं है, कुछ नहीं है, भरपूर क्षमाशील क्षमा रूपम तपस्विनम विद्या रूपम कुरूपनम, जिसका देखने में बहुत बहुत एकदम आगली है देखने में, लेकिन इसका अगर विद्या है वो सबसे बड़ा चीज है। विद्या रूपम कुरूपनम, विद्या रूपम कुरूपनम, जो कुरूप है जिसको देखने में अच्छा नहीं है, और क्षमा रूपम तपस्विनम ककीलानम स्मर रूपम, ककैल का कोयल का सौंदर्य क्या है, देखने में तो सौंदर्य है ना, कौवा जैसा, कौवा जैसा, लेकिन कोकिल आनंद स्मरो रूपम, उसका जो सर है कंठ सर कू कू, ये सौंदर्य है। कोकिल आनंद सरो रूपम नारी नाम पतिव्रतम, नारी का लिए सौंदर्य है प्रतिव्र पतिव्रत पतिव्रता नारी का पतिव्रत, अविद्या रूपम कुरूपनम और क्षमा रूपम तपस्वी नाम, तपस्वियों के लिए ये सबसे बड़ा चीज है, क्षमा कर देना, भजन करने वाले साधु के लिए क्षमा कर देना इसका काम है। तो ये जो है इसमें बताया क्षमाशील आसर्वदा प्रसन्न, हर वक्त प्रसन्नता है, ये संतो महात्मा का अंदर में कहां से आता है ये प्रसन्न भाव, जरा पूछे तो सही कहां से आता है। हमारा तो खने खने तुष्ट रुष्टो हैं, खने रुष्टो खने तुष्टो, खने रुष्टो खने तुष्टो, खने खने रुष्ट तुष्टो, ये तो मेरा भाव है। और संत महात्मा का क्या भाव है, हर वक्त प्रसन्न है, कृष्ण भक्त निष्काम अतएव शांत, हर वक्त प्रसन्न चित्त है, गुरु और अनुग्रह नैव पुमान पूर्ण प्रशांत बताया ना अभी, ये जितना सारे लक्षण बताया ये भक्ति योग युक्त है। एक भक्तु छोड़कर किसी का अंदर में ये सब खजाना गुण का खजाना मिलना संभव नहीं है। इसका बाद बताया संजितेंद्रिय, ये तो स्वाभाविक है, दृढ़ संकल्प, कल बताया था ना
सरलता दृढ़ता निरपेक्षता, निरपेक्ष ना हुई धर्म न जाए रक्षा नहीं। फॉलो, ये जो भक्ति योग युक्तो संजितेंद्रियो दृढ़ संकल्पो और मुझमें मनोबुद्धि अर्पणकारी, ये सबसे प्यारा है मेरा अर्जुन, ये सबसे प्यारा प्यारा है। कैसा है? अदृष्टा सर्वभूतानां मैत्री हो करुण एव च निर्ममो निरहंकारः समो दुःख सुखम खमी संतुष्टः सततम योगी, योगी मतलब भक्ति योगी। जतात्मा दृढ़ निश्चय मर्यार्पित मनोबुद्धिर जो मद्भक्तो समय प्रिय, ऐसा मापिक जो अर्जुन मेरा भक्त है ना, ये सबसे प्यारा है मेरा अर्जुन, ऐसा मापिक जो मेरा भक्त है ये मेरा सबसे प्यारा है। हेलो, भागवत में भी बताया उद्धव जी को, भागवत जी महापुराण में भी उद्धव जी को बताया था भगवान। सुंदर, उद्धव जी को बताया, सुंदर क्या बताया उद्धव जी को, उद्धव जी को बताया कृपालु रकृतद्रोहो तितिक्षु सर्वदेहिनाम सत्वसारो अनवद्यात्मा समह सर्वोपकार का, क्या बताया? कृपालु रकृतद्रोहो तितिक्षु सर्वदेहिनाम सत्वसारो अनवद्यात्मा समह सर्वोपकार का। चैतन्य चैतन्य बताया कौन साधु है, बोले कृपालु चैतन्य चैतन्य में है कृपालु अकृतद्रोहो, कृपालु अकृतद्रोहो, कृपालु अकृतद्रोहो सत्वसारो समो निर्दोषो बदान्नो मृदु सुचि अकिंचनो सर्वोपकारक शांतो कृष्णैक शरणो अकामो निरीहो स्थिरो विजितो सर्वगुणो मितभूक अप्रमत्तो मानदो अमानी गंभीर करुणो मैत्रो कवि दक्षमोनि, क्या बताया? कृपालु अकृतद्रोहो सत्वसारो समो निर्दोष बदान्नो मृदु सुचि अकिंचन सर्वोपकारक शांतो कृष्णैक शरणो अकामः अकामो निरीहो स्थिरो विजितो विजितो सर्वगुणो मितभूक अप्रमत्तो अमानद मानदो अमानी गंभीर करुणो मैत्रो कोविदक्षम होने, इतना सारे तमाम गुणों का 26 गुणों का खजाना है, 26 गुणों का खजाना है, मत पूछो। 26 गुणों का खजाना तो ऐसा बता है, हैं? लेकिन कृष्ण भक्ते कृष्ण गुण सकली संचारी, कृष्ण भक्तों का अंदर में, कृष्ण भक्तों का अंदर में कृष्णों का सारे गुणावली है, सारे भक्त का अंदर के आता है। सिर्फ क्रिएशनल ये क्रिएटिविटी, ये जो गुण ये नहीं आए, और रासलीला करने के ये विषय, ये दोनों भक्तों का भक्तों महिमा को संभालते हुए, आई बात समझ में? भक्तों मर्यादा को संभालते हुए जो गुणावली भगवान से भक्तों का अंदर में आना है, तमाम गुणावली आता है, लेकिन ये जो क्रिएटिविटी है और जो रासलीला राधा रानी, ये सब नहीं, आई बात समझ में? तो कृष्ण भक्तों कृष्ण भक्ते कृष्ण गुण सकली संचार, कृष्ण भक्तों का अंदर में कृष्ण का तमाम गुणावली आता, अनगिनत कृष्ण भक्तों का अंदर में गुणावली, गुण गिनने जाओ तो थक जाओगे, इतना गुण। अरे हमको गुण नहीं दिख रहा है, कभी दोस्त दिख रहे, फलाना किया ये किया, उसको बाहर कर दो, इसका कथा मत चलाओ, ये सब पॉलिटिक्स चल रहा है मरने के लिए, इतना दुर्गंध दूषित अवस्था है भाई, अन राज्य का मत पूछो, शर्मिंदा होनी चाहिए। देखो ये खमागुण है, ये प्रैक्टिकली हम लोग देखा है,
भक्ति तो माधव गोस्वामी महाराज, भक्ति श्रीधर गोस्वामी, भक्ति पूर्ण, ये लोगों का अंदर में खमागुण का जो महिमा है ये नजर में आया। कोई किसी को थोड़ा बहुत बोले जल्द चिढ़ जाए, ओ क्यों बोला, कैसे बोला, उसका हिम्मत कैसे हुआ, हो गया चिढ़ गया। वो जानता नहीं, शांत रहो, किसने बोला वो मेटेरियल शब्द है, किसने गाली दिया ए मेटेरियल आदमी, एक मेटेरियल आदमी जो शब्द बोला वो मेटेरियल है, वो किसमें क्या लेना देना है। इसीलिए बताया था ना, कोई अगर हमको बोले जीनियस है और जानवर है, मेरे को समान दिखता है और ठीक है दोनों में कि एक भी मेरे को कोई आनंद नहीं देता, कुछ नहीं देता क्या करे ये सब सुनकर, क्या कोई भगवान मिलेगा क्या है? ये जो वसुदेव जी का एक एक करके जो बच्चा, ये बच्चा को कंसो बदमाश जो है, असुर जो है, एक एक करके बच्चा को उठा के लेके गया, पटक के मर दिया, मिट्टी का सा उठा के पटक दिया, एकदम मर दिया, एक एक करके पूरा, एक एक करके तमाम देवकी सरोगर्भ चला गया। सप्तम गर्भ में बलदेव आया, ये भी भगवान ने चलाकी किया, जोगमाया के द्वारा ट्रांसफर कर दिया, और कृष्ण भगवान तो आया है जो भी है। लेकिन ये वसुदेव जी महाराज का एक एक बच्चा जब लेके गया, इस समय में वसुदेव जी महाराज का क्या क्या गुजारता होगा, उसका दिल में क्या कष्ट हुआ होगा, विचार करो, हाय हाय, एक एक करके बच्चा को मार रहा है। और पहले बच्चा को जो बोले नहीं, इस बच्चा से तो मेरा डर नहीं है, इसको ले जाओ, वसुदेव जी बोला, महाराज बोला ये तो असुर है, इसका बाद में क्या भरोसा है, अभी बोला अभी ले लेगा, बाद में, सही बात है, बाद में जब समझाया नारद जी, अरे आप तो गलती किया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ नंबर, अरे देवता लोग चालाक है, ये भी तो हो सकता है कि उल्टा गिनती करो, आठ सात छ पांच है, चार तीन दू ये तो आठ, अरे हाँ हाँ ठीक ही बोला है, आपका मेहरबानी है, अब समझाया वो दिमाग घूम गया, जाके एक से एक बच्चा को उठाया मारा, और वसुदेव जी ऐसा है भले ये बच्चा को ले जाओ, जो बोला वसुदेव जी कह रहे कि ये तो इसका विश्वास नहीं है, अभी बोला अभी ले लेगा, अच्छा सही बात है। इस समय वसुदेव जी ने एक बात कही, बात कहा था वसुदेव जी महाराज हैं, वसुदेव जी महाराज एक बात कहा, किंग दुस्वहमनु साधु नाम, किंग दुस्वहमनु साधु नाम विदुषाम किम अपेक्षितम है, किम कार्यम कदर यानम दुस्तज्जम किंग धितात्मनम, साधु के लिए क्या सहन का बाहर है, साधु के लिए माधु गोस्वामी महाराज कहते थे घृष्टम घृष्टम बोल के एक श्लोक बताते, हमको याद नहीं है श्लोक कहां से बताते थे, बहुत सुंदर, बोले साधु के जितना, जैसे चंदन को जितना घिसो उतना ही सुगंध आएगा, साधु को जितना कष्ट दो जितना अत्याचार का ऑपरेशन करो, उसका अंदर में दुर्गुण कभी नहीं पैदा होगी, ये चंदन जैसा है। किंग दुस्सहनु साधु नाम, साधु का लिए क्या सहन का बाहर है, हर कुछ सहन कर सकता है साधु, किंग दुस्सहनु साधु नाम। और विदुषाम जो विद्वान व्यक्ति है वास्तविक, जिसको तत्व ज्ञान है, विदुषाम किम अपेक्षित हम, वो किसी का अपेक्षा नहीं करते, वैरागी होइया करे पर अपेक्षा, ये मेरे को पैसा भेजेगा उसका बाद मैं ये करूँ वो करूँ, अरे भगवान की इच्छा तो भेजेगा, नहीं हो तो को नहीं भेज, चलेगा ठाकुर जी का सेवा, बस माधुगिरी भिक्षा करना है, इतना ही करना है, ये तो नियम है साथ भजन का। विदुषाम किम अपेक्षितम, विदुषाम व्यक्ति किसी का अपेक्षा में नहीं रहते, और कदर्ज व्यक्ति असुर लोक राक्षस लोक ये क्या कुछ नहीं कर सकता है, अपना बाप को भी मार डाले, गुरु को भी मारे, साधु गुरु को भी मार डालो, पॉलिटिक्स करो हैं, मेडिसिन का नाम पे दूसरा कुछ दे दो, खाओ खिलाओ मार डालो करते चलो
हैं, ऐसे ही करो। किम कार्यम कदर जाना, जो कदर जो व्यक्ति है जिसका डार्टी हृदय है ये कुछ भी कर सकता है। अदुस्तज्जम किम धितात्मनम, जो धितात्मनम व्यक्ति है महात्मा, धितात्मनम जो अपना दिल को भगवान में टिकाया भगवान के चरण में, धितात्मनम जो धैर्य का एक्सट्रीम पॉइंट भी पार करके चला गया। दुस्तज्जम किंग धितात्मनम, जो अपने आप में स्थित है, जो अपने आप में स्थित है उसके लिए क्या क्या कुछ छोड़ना असंभव है। चल ले जा, सब ले जा, जा जा सब ले जा। मैंने जिंदगी में पेनीलेस भजन का आनंद लिया, पेनीलेस भजन का आनंद लिया, ये मेरा वीक पॉइंट नहीं था, इच्छा करके लिया। इतना आनंद है आज भी याद होता है, ठाकुर जी दो रोटी भेजे, ठाकुर जी दो रोटी भेजेगा तो खाना मिले, नहीं तो नहीं मिले। ये जो पेनीलेस भजन का जो आनंद है वो मैंने ले लिया आनंद, आज भी वो आनंद में, आनंद के बारे में सोचता हूँ, आज भी वही चीज़ है। कोई भेजे तो ठीक है, नहीं भेजे तो फिर भी ठीक है, चलता है। तो दुस्ताजम की क्या कुछ ले लिया, मेरा पूरा लाइब्रेरी लूट लिया, सब कुछ लूट लिया, सब तो हमको निकाल दिया, ठीक है फिर भी ठीक है, आनंद ही आनंद है। क्या गया मेरा, क्या गया मेरा, कोई नुकसान हुआ क्या? बाद में पता चला ये ठाकुर जी का खेल है, ठाकुर जी ने इच्छा करके करवाया। दुखी होना जरूरी नहीं है, ये ठाकुर जी ने करवाया, क्योंकि अगर उधर से नहीं निकाले तो कैसे ये सब हो सकता प्रचार, ये तो नहीं करने देंगे वो लोग। अच्छा हुआ, ये ठाकुर जी का कृपा मन के हमको संतुष्ट होनी चाहिए। ये ने किया क्या, ये ने ऐसा किया हम हमारा साथ, ये अरे सब ठीक है, सब ठीक ही किया, ये मे भी सब ठीक है, जो किया है करवाया है ठाकुर जी सब ठीक है, किसी के लिए कोई शिकायत होनी नहीं चाहिए। चलो कोई बात नहीं, तो इसका बारे में चर्चा हो गया। बाद में 15 नंबर श्लोक आज भी आज ही खत्म करना चाहिए, क्योंकि आगे चल के 13वां 13 नंबर अध्याय शुरुआत है। आज 15 नंबर श्लोक का चर्चा करें, इसमें बहुत विशेष बात है, ये हमको शिक्षा करना चाहिए सब, हर चीज ये जो है बड़ा उत्तम वस्तु है, ये सीखे तो जिंदगी एकदम खिलते रहेगा। जस्मात् नो उद्यजते लोको लोकात् नो उद्यजते चौज हर्षा मर्षो भयत बेगैर मुक्तो सौ ज सौ चौमी प्रिया। क्या बताया, यस्मात् नोद्यते लोको लोकात् नोद्यते चौज हर्षा मर्षो भयत बेगैर मुक्तः यह सौ च मे प्रिया। कैसा सुंदर बताया, जो लोग किसी को उद्वेग देना नहीं चाहता है, किसी के उद्वेग भी प्राप्त नहीं करता है, उद्वेग भी नहीं प्राप्त करता है, उद्वेग देना चाहे तो उद्वेग नहीं प्राप्त होता। जो किसी को उद्वेग नहीं देना चाहता, किसी को जीवनो निर्वाहे कार्य उद्वेग न दिवे, जगदानंद पंडित जी ने बताए, अपना जीवन जिंदगी चलाने के लिए जितना हो सके शांति से काम लो, भक्ति से काम लो, विचार करके काम लो, किसी भी स्थिति में। जो किसी को उद्वेग नहीं देता और जिन एर और किसी से उद्वेग नहीं प्राप्त करता, और जो हर्षो मर्षो भयत बेगैर, अब हासी हर्षो मर्षो विमर्षो, हर्षो मतलब
हमारा कुछ दिन अच्छा आया, बहुत पैसा आने लग गए, लोग मेरे को माला चढ़ाने लग गए, हंसी आए, मरशो हैं, दूसरे का तरक्की देख के मेरे को दुख हुआ और मेरे को कोई सम्मान नहीं दे रहा, इसलिए मरशो हैं हर्षा मरशो भय, कोई डर नहीं है, निडर भक्तों निडर होकर रहता है, भक्तों हर वक्त निडर, वो जानता है तमाम दुनिया को भगवान चलाने वाले हैं, ऐसा भी जगह नहीं है जहां भगवान नहीं है। उद्वेग, किसी चीजों से उद्वेग आता है, टेंशन आता है तो भय आएगा, उद्वेग आएगा, ये सबसे जो पड़े हैं, हर्षा मरसो भयोद्वेगैर मुक्तो, मुक्त मतलब परे, हर्षा मरसो भयोद्वेगैर मुक्तो, जो परे हैं, यो जैसा भक्त है स्वामी प्रियो, ये मेरा प्रिय है। आई बात समझ में? बहुत सारे इसका व्याख्या भी हो सकता है, समय नहीं है। और उसके बाद 16 नंबर श्लोक में ठाकुर जी ने बताया, अनपेक्षक सुचिर दक्ष उदासीनो गतो वेतः सर्वारंभो परित्यागी यो मद्भक्तः स्वामी प्रियः। अनपेक्ष माने अपेक्षा शून्य, जिस बारे में काल भी चर्चा किया था, निरपेक्ष ना हो इले धर्मो ना जाय, किसी का पार्टी में नहीं जाना, भगवान का दल में रहना, भक्तों का दल में रहना, ये लोग निरपेक्ष है, किसी का पक्ष लेकर बात नहीं करते। अनपेक्ष सूचि है, सूचि का मतलब अंतर में भगवान का श्रुति, बाहर में सोचा सोच विचार जो है वो भी उसका भी मानते हैं, अंतर बाह्य सौ बाह्यम्बंतरम सूचि, जिसका अंतर बाहर में भगवान का श्रुति बने रहता है वो तो सूचि है। 10 बार नहाना कपड़ा चेंज करना ये सुचिता का बात नहीं है। आई बात समझ में? सो अनपेक्षक सुचिर दक्ष, दक्ष मीन एफिशिएंट। अब बात आता है किस विषय में निपुण, ये शौत पंथा में निपुण, इसका अगर माने निकाले हैं, इसका आगे निपुण का वो जो अन्याय दिया है इसमें लिखा है दक्ष मतलब निपुण, लेकिन गुरु वैष्णव का कृपा के द्वारा ये माने हृदय में आए तो अच्छा है। वो क्या है, किस विषय में निपुण मारा, निपुण मतलब एफिशिएंट, बहुत यू नो उसका पक्का है, किस विषय में, वो जो सौत पंथा का गुरु वर्गो का जो सौत पंथा का विचार में ये निपुण है, ये बात निकालो, ये अर्थो यहां बैठेगा, अच्छा बैठेगा। तो दक्षो मतलब निपुण, निपुण किस चीज में निपुण मारा, वो तो निपुण बोला, निपुण क्या है, निपुण का मतलब है सौत पंथा का जो गुरु वर्गो का विचार जो है ये इतना कृपा प्राप्त हुआ इसमें निपुण है, एफिशिएंट, कोई भी सिद्धांत विचार उठाओ तुरंत उसका विचार करके दिखा देगा, यही है इसका बारे में। दक्ष दक्ष मैंने एफिशिएंट, उदासीन मतलब अनाशक्त, कुछ गया कुछ आया उसमें क्या परवाह नहीं है, कुछ गया आया तो उसमें परवाह नहीं है, उदासीन होके रहता है, अटैचमेंट नहीं है, अनाशक्त गतो व्यथो उद्वेग शून्य है, किसी विषय में उद्वेग, सब लूट के ले गया, टेंशन में फेंकने का कुछ, गतो व्यथो मतलब उद्वेग शून्य, कोई टेंशन फ्री, सर्वारंभ परित्यागी, ये करो वो करो सर्व कर्म फल, सर्वारंभ परित्यागी का असली माने हैं सर्वारंभ, रंभ माने जितना तरह तरह का जो विचार है व्यवस्था है अरेंजमेंट है करते रहते हो, ये क्रियाक्रम जो है सर्वारंभ परित्यागी, क्योंकि उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, भगवान का भक्ति में इंटरेस्ट है, बाकी सर्वारंभ परित्यागी ऑल एक्सेसेस बढ़ा चढ़ा के कुछ करना चाहता, बोले क्या करे इसमें, सर्वो कर्म फल त्यागी, इसी का अंदर में यह भाव आता है। स मे प्रिय, ऐसा मापिक जो भक्त है ये मेरा प्रिय है, ये विचार अच्छा हो।
और 17 नंबर श्लोक में बताया जो नौ रिश्वती नौ दृष्टि न सचति न कांक्षति शुभा शुभ परित्यागी भक्तिमान यह स्वामी प्रिय। बड़ा बढ़िया बताए, क्या बताए, जो किसी भी हालात में हृष्ट नहीं होता और देश भी नहीं करता किसी को, शोक नहीं करते, आकांक्षा भी नहीं है, कुछ आकांक्षा भी नहीं है और शुभाशुभ जो कर्म है कुछ है वो परित्यागी। अशुभाशुभ क्या करे, शुभाशुभ मतलब ये कर्मकांडी का विचार है, शुभाशुभ विचार है, शादी करने जाओ ये शुभ आचार है, ये सब करते रहते हैं, ये सब फलाना करो, गंगा में जाओ, ये करो वो करो, बहुत सारे कर्मकांडी का विचार है तो हंसी लगता है, क्या करे। ऐ सुबह सुबह परित्यागी भक्त तो इसका बाहर है, आ तेरा सुबह सुबह तेरा जेब में रख दे, क्या करें हम लेके, हम तो हमको तो भक्ति चाहिए। सुबह सुबह परित्यागी क्या सुबह क्या सुबह, ये कुछ आता जाता नहीं, प्रहलाद महाराज के सारे सुबह है, क्या करें। ये भक्तिमान है, भक्ति युक्त है, ये मेरा प्यारा है। भक्तिमान ठाकुर का कहना है जो जड़ियो फल लवे आशावान, भक्तिमान ठाकुर जी ने व्याख्या किया जिन्होंने जड़ियों फल लाभ जड़ वस्तु का फल लाभ में आशावान भाई हिष्टचित्त हम ना, हिष्टचित्त मैंने आनंद नहीं लेते, जड़ियों जगत का जड़ जगत का कोई फल लाभ हुआ उसमें आनंद नहीं होते, जड़ियों फल लगे बेघात उपस्थित कोई विपत्ति आया जिसमें कोई लाभ लुस्कान का सवाल है उसमें भी देश नहीं है, शोक नहीं है। ये समस्त शुभाशुभ जो आत्मस्वाद है, समस्त शुभाशुभ आत्मस्वाद कुछ सोचता ही नहीं है इस विषय, क्या शुभ है क्या अशुभ है, ये भक्तों के लिए पूरा शुभ है। एक विचार उठाए तो अच्छा है, पितामह भाष्य जो है भागवत में है, कोई आदमी को ज्ञान नहीं है वो जानता नहीं, यहां लिखा है उत्तरायन दक्षिणायन दो पथ है, उत्तरायण के लिए पितामह भीष्म अपना शरीर को छोड़ नहीं रहा, यह शुभ अशुभ का विचार है। अगर ये विचार लेके आप बैठोगे तो आप भक्ति का कुछ समझा ही नहीं। अरे पितामह भीष्म जो द्वादश महाजन में एक एक जन है वो क्या, उसका लिए क्या शुभ अशुभ क्या अच्छा है, देखो तो क्या कौन सी तिथि अच्छा है कैसा क्या इक्के पे क्या सोचेगा क्या, जहां जहां भगवान का भक्ति है हर हालत में शुभ है। ये उत्तरायण के लिए अपेक्षा करें, उसका मीनिंग मैंने व्याख्या किया था पहले, उत्तरायण का माने क्या है, उत्तरायण के लिए अपेक्षा है उत्तरा गर्भे शयनम जस्सो, भगवान जिसे उत्तरा का घर में गया था उसका लिए अपेक्षा कर रहा है, भगवान का लिए, भगवान आएगा कृपा करने के लिए है, बोका फुलिश वो उत्तरायण के लिए अपेक्षा क्या, देख तो एक क्या तिथि है तो हम सोरी छोड़ेंगे, अरे इसका अंदर में भक्ति है, जिसका अंदर में भक्ति है हर हालत में शुभ है, ये मायावादी का विचार नहीं है तो ये देखो फलाना देखो विचार नहीं, ऐसा नहीं है। आई बात समझ में, उसका बाद ए बहुत सा नरोत्तम ठाकुर जी ने बचाया, ये मैंने पहले ही बताया, पुण्य से सुखर धाम नालोय तार नाम पाप पुण्यो द्वि परिहरी, ये बता दिया नरोत्तम ठाकुर पहले ही हमने शुरुआत में बताया, आज दास गोस्वामी पाद रघुनाथ दास गोस्वामी पाद ये भी कह दिया, ऐलान कर दिया खुला, न धर्मम न धर्मम श्रुतिगण निरुक्तम किल कुरु ब्रजे राधा कृष्ण प्रचुर परिचर्या मिहतनु सची सूनु नंदीश्वर पतित्वे गुरुवरम मुकुंदो प्रेष्ठत्वे स्मरमन अजस्रम ननु मनो, क्या बताया, न धर्मम न धर्मम न धर्मम न अधर्मम श्रुतिगणो निरुक्तम किल कुरु ब्रजे राधा कृष्ण प्रचुर परिचर्या मिहो तनु सची सुनुम
नंदीश्वर पति सुतत्वे गुरुवरम मुकुंद पृष्ठत्वे स्मरो परम अजस्रम ननुमनु। कभी इसका व्याख्या होगा अगली सप्ताह, अगला सप्ताह। आज हमको ये जो 12 अध्याय इसको आज समाप्त करना है, नहीं तो बहुत समय लग जाएगा। समो शत्रु च मित्रे च तथा मानापमानयो शीतोष्ण सुख दुखेशु समह संगो विवर्जित। आई बात समझ में, बड़ा इजी है, एक लंबा चौड़ा व्याख्यान का जरूरी है नहीं। समो, जिसका समबुद्धि है, जो समबुद्धि है, मित्रौ शत्रु च मित्रे, समा जिसका मित्रों बंधु में शत्रु में समबुद्धि है, प्रहलाद महाराज जैसा। समो शत्रु च मित्रे च तथा मान अपमान, कोई सम्मान दिया कोई अपमान किया, बराबर हिसाब है। और कभी ठंडा ठंडी आई शीतोष्णो सुखो दुखेशु, कभी शीत आई, शीत आया ठंडा गर्म आया, कोई दुख आया सुख आया, सर्वकस इक्विपोज्ड कंडीशन, इक्विपोज बैलेंस कंडीशन, सर्वदा समादिष्टि समान भाव। और संगवर्जितो, संगवर्जितो मतलब त्रिगुणों का संग बिल्कुल नहीं करते, त्रिगुणों का संग बिल्कुल नहीं करते, संगवर्जितो। समो शत्रु च मित्रे च तथा मानव मानयो शीतोष्ण सुख दुखेशु समह संग विवर्जित तुल्य निंदा स्तुति मौनी संतुष्ट जेन केनचित अनिकेत स्थिरमतिर भक्तिमान में प्रिय न रहा। जो निंदा और स्तुति में समान ज्ञान, समान ज्ञान तुल्य निंदा स्तुति मौनी, मौनी मतलब भगवान का कथा छोड़कर गंभीर है, बाकी तमाम जड़ों विषय में मौनी रखता है। तुल्य निंदा स्तुति मौनी संतुष्ट जेनो घेनोचित, अरे कुछ मिल गया चलो ठीक है, किसी भी हालत से गुजारा कर ले अपना जी, ये संतुष्टि है। जब मिल जाए संतोष धन, सब धन धूल समान। अनिकेत कोई स्थिर नहीं है, किसी ने मंदिर में स्थान दिया, काल बोले महाराज आप चले जाओ, ठीक है चले गए आप रह ले आराम से, तेरा तो मौत नहीं है तू रह ले हम चले। अनिकेत स्थिरमतिर भक्तिमान में प्रिय नहा, ऐसा मापिक भक्तो जो है अर्जुन ये मेरा सबसे प्यारा है, ये समझ लो। और भगवान ने ऐलान कर दिया 20 नंबर श्लोक में, जो व्यक्ति ये जो 2 नंबर श्लोक से, क्योंकि पहला नंबर 2 के अर्जुन का प्रश्न है, 2 नंबर से भगवान चलते रहते हैं अपना गाड़ी भां करके चला रहा है, सारे उत्तर दे रहा है। तो 2 नंबर से लेकर 20 नंबर तक ये जो श्लोक में मैं जो तत्व ज्ञान का उपदेश किया, इस बारे में जिसका ध्यान है, जिन्हें विचार करना शुरू कर दिए, इस विषय में अच्छा है ग्रहण करे उसको, वो तो मेरा भक्त ही है, मेरा भक्त छोड़ के कोई कर नहीं। जेतु धर्मामृतमिदम यथोक्तम पर्युपासति सद्दधाना मत परमा भक्तास्ते अतिव मे प्रियः। ये लोग सबसे मरा प्यारा है, जो ये जो धर्म उपदेश मैंने दिया है, गहरा विचार बताया है, वो ऐसा इस संदेश को लेकर जो परि उपासते सम्यक रूप में उपासना करते रहते हैं, धर्मामृत को पान करते रहते, आरती उतारते रहते हैं, ये मेरा विचार को, सिद्धांत विचार को, ये लोग मेरा भक्त है, ये लोग मेरा सबसे प्यारा है, ये लोग मेरा प्यारा है, मेरा भक्त है। जेतु धर्मामृतम इदम यथोक्तम परजुपासते सद्दधाना मत परमा भक्तास्ते अतीव मे प्रिया। आई बात समझ में, जेतु धर्मामृतम इदम यथोक्तम परजुपासते सद्दधाना मत परमा भक्तास्ते अतीव मे प्रिया। भक्तिर्वैनम नयति भक्तिर्वैनम दर्शयति भक्ति वशः पुरुषो
भक्ति रेव भूयसी इति श्री महाभारते शतो सहस्रम संहितायाम वैयासिक्याम भीष्मो पर्वणि श्रीमद् भगवद गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्वायम योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे भक्ति योगो नामो द्वादशो अध्यायः समाप्तः। वांछा कल्पतरु ऋषि के पास सिंधु पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमः।